हेलो, वेलकम टू माय वीडियो। स्वागत है आपका मेरी इस वीडियो में। आ गए हम लॉकी के साथ। हम न जाने लॉकी क्या करेगा आज। जब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर लो और कमेंट कर दो कहाँ से देख रहे हो। तो चलिए फिर, लॉकी बैठ गया है कार में। न जाने ये कहाँ लेके जाना चाहता है। शायद हमें पहाड़ों में लेके जाना चाहता है आज। चलिए फिर चलते हैं लॉकी के साथ में। जैसे कि मैंने बोला आपको, ये पहाड़ों में लेके जाना चाहता है हमें। पर फिक्र मत कीजिए, लॉकी तो है ही पागल। अभी कुछ देर में भाग कर आएगा वापस। अबे भाई, क्या पागल हो गया है तू? सीधी गाड़ी चला ले। अबे भाई, क्या कर रहा है तू? अबे चूतिए, गाड़ी सही चला ले भोसड़ी वाले। असल में ना दोस्तों, ये बहुत पगला गया है। ना इसे गाड़ी चलानी आती है, ना इसे पैदल चलना आता है। देखिएगा इसे, देखिए कैसी हरकतें कर रहा है ये। अबे यार लॉकी, तू पागल हो गया है क्या? उतर तो गाड़ी में से। उतर जा भाई गाड़ी में से, मत चला गाड़ी। अबे उतर जा भाई। जब विजिटर नहीं जाना था तो लेके क्यों गया वहां पर? अबे क्या करना चाहता है यार भाई?